अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज हम अपने रिंग नेक की प्रोग्रेस चेक करेंगे। इसमें हमारे 3 अंडे थे, जो हमारा अंडा था वो टूट गया था। बाकी जो 2 अंडे थे उसमें से माशाल्लाह बच्चे निकल चुके हैं। और आज हम उनको चेक करेंगे कि बच्चों को पेरेंट्स डाइट सही दे रहे हैं नहीं दे रहे हैं, वो हम इनका चेक करेंगे। तो व्यूअर्स, अब चेक करते हैं इनकी फीड्स कि इनके पोटा भरा हुआ है नहीं है, हम चेक करेंगे। व्यूअर्स, इनके पेरेंट्स जो है वो केज में चले गए। अब आराम से इनको चेक करेंगे कि इनके पोटे फुल हैं या कम हैं। तो व्यूअर्स, एक को हम हाथ में उठाएंगे, चेक करेंगे। इसका पोटा माशाल्लाह से फुल लग रहा है और इसको अच्छे से डाइट दी है पेरेंट्स ने और अच्छे से लिए इसने। और दूसरे को चेक करेंगे। अब दूसरे का पोटा भी फुल है, उसको भी अच्छे से डाइट कर रहे हैं पेरेंट्स। तो दोनों माशाल्लाह एक्टिव और हेल्दी हैं और दोनों सही हैं। और हम इनको देखते रहेंगे बर वक्त के साथ। व्यूअर्स, जब हमने कुछ टाइम बाद देखा तो हमारे बॉक्स के अंदर जो पहले 2 बच्चे थे छोटे, जब बाद में हमने देखा तो इसमें एक ही बच्चा था, दूसरा बच्चा नहीं था। जब हमने पता किया तो पता चला मज़दूर ने एक बच्चा इधर से छुपके उठाया है, वो अपने पास अपने हैंड फीड दे रहा है, उसे पाल रहा है, बड़ा कर रहा है। तो मैंने उसे रोका कि भाई ऐसे बॉक्स से बच्चे नहीं निकालो, भले पेरेंट्स के साथ हो, थोड़े बड़े हो जाएं फिर भले निकाल लिया करो। तो व्यूअर्स, कैसी लगी हमारी वीडियो? अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।